फ्रेंड इस वक्त हम एक कंस्ट्रक्शन की साइड पर आ चुके हैं, जिसका मैंने ऑलरेडी पहले व्यू दिखा चुका था जब काम चल रहा था। अभी फ़िलहाल इस पर देख सकते हैं फ्रंट में पूरे में प्लास्टर हो चुका है। ये देखिए, ये कुछ साइड का व्यू है और साइड में भी प्लास्टर का काम चल रहा है। तो ये पूरे में देखिए बांस बल्ली लगी हुई है। तो कमेंट करके बताइए कैसा व्यू लग रहा है बाहर से, और कुछ अगर इसमें चेंजेस होना चाहे तो क्या होना चाहिए। अंदर से पूरा व्यू मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा।